The question is the distance between the center of equal circle, each of radius 3 cm is 10 cm. मीन्स दो सर्कल हैं और उनका रेडियस 3 है और बीच की डिस्टेंस 10 सेंटीमीटर है. द लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट इज, मीन्स यहाँ से एक टेंजेंट आएगा ट्रांसवर्स, मीन्स दोनों को क्रॉस करेगा. सो द फार्मूला फॉर ट्रांसफर कॉमन टेंजेंट इज टी इक्वल अंडर रूट डी का स्क्वायर मीन्स डिस्टेंस माइनस रेडियस 1 प्लस रेडियस ऑफ सर्किल 2 का होल स्क्वायर. सो द लेंथ विल बी 10 का स्क्वायर 100 माइनस 3 प्लस 3 का होल स्क्वायर इक्वल 100 माइनस 6 का स्क्वायर 36 इक्वल अंडर रूट में 64. द आंसर विल बी 8 सेंटीमीटर. द आंसर विल बी 8 सेंटीमीटर.